We have started the advent of European companies, and then we have seen about the Indian spices, the pepper, cardamom, cinnamon, silk demand in the West, and we have seen the history, and we have seen the different routes. Okay, and 1453, when Muhammad II blocked all the land routes, they started to search for the sea routes. Okay, and then in that thing, the east of England was known as East Indies, and the west of England was known as West Indies. The Indonesian island was known as the Spice Islands of Indonesia are known as East Indies. Okay, then you have other factors contributed to geographical discovery. Next, let us start with the important geographical discoveries to today's class. So, Shima, are you there? Yes, sir. Okay, so please start reading the important geographical discoveries. Please read. In the years 1471, a team of Portuguese adventurers reached up the River Congo in Africa continent, trapped in thick jungles and returned back. तो सबसे पहले लोग हम किधर गए 1471 में लोग ढूंढना स्टार्ट करे बट जंगल में फंस गए तो फिर वापस चले गए. ठीक है, नेक्स्ट. ये डेट्स याद रहना. देखिए, आप क्रिस्टोफर कोलंबस, वास्को डी गामा, अमेरिको वेस्पुची, मैगेलन, दिस डेट्स यू हैव टू रिमेम्बर, एग्जाम में आते हैं आप. ठीक है, नेक्स्ट. तो फर्स्ट फर्स्ट ईयर क्या है इंपॉर्टेंट? 1471. फर्स्ट टाइम अटेंड कब करे लोगा? 1471 में. प्लीज रीड वंस अगेन. कौन स्टार्ट करे सबसे पहले? पोर्चुगीज. ठीक है, सबसे पहले जो नेविगेशन ढूंढना स्टार्ट कौन करे? पोर्चुगीज. उसके बाद प्लीज रीड. A team of Portuguese adventurers reached up to River Congo in Africa continent, trapped in thick jungles and returned back. And returned back. Second, 1487. Bartolomeu Dias traveled along the west coast of Africa, reached southern tip, faced severe storms and returned back. He named the tip as the Cape of Storms. Later, it was renamed as Cape of Good Hope as it provided access to Indian Ocean. Well, we have seen this is Africa, right? This is your Africa. ये जो point है ना नीचे, उसको बोलते Cape of, पहले इसको क्या बोलते थे? Cape of Storms. Now it is known as Cape of Good Hope. Good Hope. ठीक है, कौन discover करा ये? Bartholomew Dias. Which year it has, he has discovered it? कौन से साल में discover हुआ ये? 1487. By whom? Bartholomew Dias. ये क्या है, एक landmark बन गया कि भाई इधर तक आए, फिर इसके बाद में फिर आगे जाना है. ठीक है, पहले इसको क्या बोलते थे? Cape of Storms. उसका नाम पड़ गया, क्या बोल दिया? Cape of गुड होप. ये क्या है? नेगेटिव वर्ड है. ये क्या है? पॉजिटिव वर्ड है. ठीक है, नेक्स्ट. 1492. क्रिस्टोफर कोलंबस ट्रैवल्ड अक्रॉस अटलांटिक ओशियन एंड रीच्ड बहामास रीजन नियर अमेरिका. ही वाज अंडर द इंप्रेशन दैट ही रीच्ड द वेस्ट साइड ऑफ इंडिया एंड नेम्ड देम एज वेस्ट इंडीज एंड द ट्राइब एज रेड इंडियंस. सो क्रिस्टोफर कोलंबस ट्रैवल्ड अक्रॉस द अटलांटिक, माने देखिए जब जब वो लोग स्टार्ट हुए, व्हेन दे स्टार्टेड इट, ये यूरोप, ये क्या है? यूरोप था. तो इधर से एक जना ऐसा चले गया, एक जना नीचे उतर गया. जो नीचे उतर गया उसको मिला केप ऑफ गुड होप, जो लेफ्ट राइट चले गया उसको मिला वास्को डी गामा. द क्रिस्टोफर कोलंबस ट्रैवल्ड अटलांटिक ओशन एंड रीच द बहामास इन द नियर अमेरिका. ये अमेरिका है इधर, ये साउथ अमेरिका, ये नॉर्थ अमेरिका है, उसके बाद ये आइलैंड्स है, उसके बाद में यू हैव साउथ अमेरिका. ठीक है, ये आइलैंड्स को समझ को ने क्या समझा?
he has discovered the west of India, but it was actually the American islands here. ठीक है, clear है? Now who discovered America? Christopher Columbus. Atlantic Ocean में गया है, reach the Bahamas region near America. He was under the impression that West India, West side of India named West Indies as, and the people are named as Red Indians. ठीक है, याद रखिए. कौन सी तारीख इंपॉर्टेंट है कोलंबस? 1492. उन्हें क्या नाम दिया? वेस्ट साइड ऑफ इंडिया बोल, क्या बोल दिया? वेस्ट इंडीज बता दिया. और लोगों क्या नाम दिया उन्हें? रेड इंडियन. ठीक है, याद रखिए. नेक्स्ट 1498. वास्को डी गामा फॉलोइंग रूट ऑफ डियास दैट इज अलोंग द वेस्ट कोस्ट ऑफ अफ्रीका रीच्ड इट्स सदर्न टिप फ्रॉम देयर रीच्ड मडागास्कर मडागास्कर एंड विद द हेल्प ऑफ इंडियन मर्चेंट अब्दुल वहीद एंटर्ड इनटू अरेबियन सी एंड रीच कैलिकट ऑन 17 मई 1498. So this date is important here. ठीक है, 1498 में वास्को डी गामा followed the route of Dias along the west coast of Africa. ठीक है, from the because ये कोलंबस क्या है, ऐसा चलेगा, लेफ्ट को चलेगा. ये लोग इन्हें डायस का, बार्थोलोमो डियास का फॉलो करा. तो पहले किधर आया? ही रीच द केप ऑफ गुड होप द सदर्न टिप एंड देन ही फॉलोड द जगह. अगर आप देखें इधर, If you see the Africa, ये Africa है, उसके साथ एक छोटा island भी है इधर. ये क्या है? Cape of Good Hope. इसके बाद आया Madagascar, this known as Madagascar. फिर इसके बाद में ये reach India here. Here it is Calicut at Kerala coast. ठीक है, समझ में आ गया? तो कौन सी डेट को आया ने वास्को डी गामा? 17 मई 1498. ठीक है, नेक्स्ट समझ में आ गया? 1498. यस सर. कोलंबस पहले, कोलंबस पहले देखे, याद रखिए. ए सबसे पहले क्या आता? बी, बी फॉर बार्थोलोमियो डियास. कोलंबस. उसके बाद बी के बाद क्या आता? सी, क्रिस्टोफर कोलंबस. दो भी सी है इसमें, 1492. उसके बाद में वास्कोडा, डी वास्कोडे गामा है. तो बार्थोलोमियो डियास, कोलंबस, फिर वास्कोडे गामा. कोलंबस डिस्कवर्ड दिस वेस्ट इंडीज. ठीक है, उसके बाद में डी वास्कोडे गामा डिस्कवर्ड द वेस्टर्न पार्ट ऑफ इंडिया रीच कैलिकट. फिर उसके बाद में वोएजर अमेरिको वेस्पुची. वेस्पुची याद रखो, वी वेस्पुची डिस्कवर्ड 1501. वी 1501 में आया. प्लीज रीड दिस वन. नेक्स्ट अनदर वोयागर अमेरिको वोएजर अनदर वोएजर अमेरिको वेस्पुची ट्रैवल वेस्पुची वेस्पुची चा Vespucci traveling across Atlantic in South America. Since he declared it as a separate land, the continent is named after him, that is America. The continent, the spelling wrong over there, it is continent. The continent is named after America. Okay, there is a spelling mistake here. It is content. It is continent. It is named after वेस्पुची. ठीक है, नेक्स्ट कब आया वेस्पुची? 1501. इंपॉर्टेंट है, प्लीज रिमेम्बर. उसके बाद पढ़िए 1519 फर्दिनंड मगेलन सेल सर्कम नेविगेटिंग अमेरिका एंटर्ड इनटू पैसिफिक ओशन रीच फिलीपींस. There his team was attacked by local population and Magellan was killed. The team returned back via Madagascar and Cape of Good Hope
Thus, Magellan and his voyages first time exposed the entire globe. So we have 1471, Portuguese, Bartolomo Diaz, Christopher, Columbus, Vasco da Gama, Amerigo Vespucci, Ferdinand Magellan, and at the last you have Jacques Cartier. Please read the results. Please read the results. Result. With these cumulative efforts of the team of adventurers, the entire globe was unfurled. माने पूरा आज का जो ग्लोब है वो आपको सामने आ गया. उसके बाद डिस्कवरी ऑफ अमेरिका एंड द केप रूट टू इंडिया वर द टू ग्रेटेस्ट एंड मोस्ट इम्पोर्टेंट इवेंट्स रिकॉर्डेड इन द हिस्ट्री ऑफ मैनकाइंड. डिस्कवरी ऑफ अमेरिका एंड द केप रूट टू इंडिया माने केप ऑफ गुड होप. Two greatest events recorded in the history of mankind. So, बाद में in the 16th century, Eastern trade was a monopoly of Spain and Portugal. Later, it was dominated by Dutch, French, and British merchants. तो सबसे पहले in the 16th century, 16th century माने कौन से डेट तक आता? 1500 to 1590. 1500 to 1599. The Eastern trade was monopoly of Spain and Portugal. ठीक है. उससे पहले कौन थे? Ottomans. उसके बाद कौन थे? Ottomans. ठीक है. जो आज का टर्की है उससे पहले Ottomans थे. Ottomans के बाद Spain and Portugal के हाथ में आया. उसके बाद में किसके हाथ में आ गया? Dutch, French, And British. British and British merchants. सबसे पहले डच आया, उसके बाद फिर उसके बाद में फ्रेंच आया, फिर उसके बाद में लास्ट कौन थे? ब्रिटिश मर्चेंट्स. उसके बाद मर्केंटाइलिज्म खत्म ही हो गया. ठीक है, ये कल अपन पढ़े थे ये पूरा. ठीक है, वी हैव जस्ट रिवाइज्ड इट. नाउ लेट अस कंप्लीट द पोर्चुगीज पार्ट. प्लीज रीड सोनिया. प्लीज रीड. In 1498, Vasco da Gama of Portugal discovered a new sea route from Europe to India. He reached the port of Calicut of May 17, 1498, and was received by Hindu ruler of Calicut, known by title of Zamorin.
Zamorin. Zamorin. Zamorin. So when what is the pura pad lijiye fir ek paan dikhi. Okay sir. Written to Lisbon with Lisbon with spice Carrago which fetched him 60 times of his investment in the voyage. माने समंदर से जब सफर करते हैं उसको बोलते हैं voyage. Next. Voyage. Subsequent visited of Perido Alvarez Carabel in 1500 and Vasco da Gama against in 1501 resulted in numerical profits. Enormous profit. Sir, Perito Portuguese established their trading station Calicut trading stations at Calicut. Sir, Cananor and Cochin. Cochin was early headquarters of Portuguese trading stations in India. Portuguese trading outpost in Asia were called Pretorias. The Portuguese encounter much opposite from Arabs. Opposition from Arabs. But they were defeated on seas. In 1505, Francisco da Almeida, 1505 to 1509, was sent as first Portuguese governor to India to administer Portuguese trading stations in India. In 1506, the lucrative trade of East become crown monopoly and the Portuguese maritime empire acquired the name Estado da India. माने इंडिया इज अ मेजर कॉलोनी मेजर एरिया ट्रेड के लिए. उसके बाद he set aside the Portuguese policy of trade and pursued the policy to establish Portuguese supremacy on seas. Blue water policy he resorted to plundering cargo ship traveling in Arabian Sea. माने he set aside policy of trade. माने trade का तो करते लेकिन जो भी आ रहे ना उधर से पूरों को कब्जा करना अटैक करना हमला करना पूरे पूरों को मार देना सामान ले लेना सीधा टोक लेना. Yes. This, sir, eroded revenue of Turkey and Egypt. So, Turkey and Egypt के जो ज्यादातर ships पे जो attack होता था वो Turkey और Egypt के रहते थे. Next. The rulers of Turkey, Egypt, Bijapur and Gujarat formed a confederation against Portuguese as their revenue interests were damaged by them. माने
हमला करके खींच ले रहा था ना, तो चारों मिलके अटैक करने का ट्रांसफर बना लिए। नेक्स्ट बढ़िया। यस सर, डिसाइसिव बैटल टू प्लेस एट चाउल आंसर चाउल चाउल इन 1508 एंड जियो इन 1509 एंड अल्मादिया अमीरा अमेडा वाज डिफीटेड एज लॉस्ट हिज लाइफ इन द बैटल। अल्मीडा वाज डिफीटेड। अल्मीडा कौन था? दिस फ्रांसिस द अल्मीडा, ठीक है, इन्हें सब जो आया था वो डिफीटेड एंड वाज लॉस्ट इन द बैटल। उसके बाद में 1509 में इन 1509 अल्फोंसो डी अल्फोंसो अल्फोंसो पर डी डी अल्बरिक डी अल्बरिक वाज अपॉइंटेड एज सक्सेसर टू अल्मीडा। अल्मीडा ही वाज द अल्मीडा ही वाज द रियल फाउंडर ऑफ पोर्चुगीज पोर्चुगीज पावर इन इंडिया। यस नेक्स्ट इन 1510 सर वो क्या है अल्बर्क अल्बर्क कैप्चर्ड गोवा फ्रॉम रूलर ऑफ बीजापुर यूसुफ यूसुफ आदिल शाह ऑक्युपाइज्ड मलक्का सर ऑक्युपाइड मलक्का मलक्का इन ऑक्युपाई मलक्का इन 1511 कौन सर कॉन्कर्ड कॉन्कर्ड माने जीत लेना, कॉन्कर्ड माने जीत लेना। ओके कॉन्कर्ड अर्मियोज इन 15 आर्मोज इन 15 15 नेक्स्ट मेंटेन कॉर्डियल रिलेशन विद मेंटेन कॉर्डियल कॉर्डियल माने फ्रेंडली। कॉर्डियल मींस फ्रेंडली फ्रेंडली रिलेशन। मेंटेन कॉर्डियल रिलेशन विद श्रीलंका श्री देवराया कृष्णा देवराया, ठीक है, जो श्री स्पेलिंग कृष्ण है वो देवराया पढ़िए श्री कृष्णा देवराया। देवराया सिवा हल्दी सर वो अलबर्क अलबर्क इंकरेज हिज कंट्रीमैन कंट्रीमैन टू मैरी इंडियन वुमेन कंट्रीमैन टू मैरी इंडियन वुमेन प्रमोटेड क्रिश्चियनिटी एंड प्रोहिबिटेड प्रोहिबिटेड सॉल्ट प्रैक्टिस प्रोहिबिटेड इन सती ट्राइब्स ऑफ प्रोहिबिटेड सती। जो स्पेलिंग है वो पढ़िए आपने, उससे मत पढ़िए, सही देखो। अगर आप प्रनाउंस सही नहीं कर सक रहे आई हेल्प यू आउट, लेकिन जो स्पेलिंग है जो प्रोनाउंसिएशन है वो करना पड़ता। प्रोहिबिटेड सती प्रैक्टिस इन ट्राइब्स ऑफ केरला। केरला नेक्स्ट अदर इम्पोर्टेंट गवर्नर वॉज नीनो सर नीनोदा कुन्हा नीनो दा कुन्हा इन 1529 टू 38 ही एक्वायर्ड ड्यू 1535 एंड सर बासेन बासेन 1534 फ्रॉम बहादुर शाह गुजरात। बहादुर शाह गुजरात। नेक्स्ट ट्रांसफर ट्रांसफर पोर्चुगेज हेडक्वार्टर्स फ्रॉम सर कोचिन। कोचिन टू गोवा इन 1530 ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, फिर अनदर ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। पहले पहले पोर्चुगीज हेडक्वार्टर किधर था? कोचिन में। बाद में कब बन गया? गोवा। गोवा नेक्स्ट अनदर इंपॉर्टेंट गवर्नर वॉज
Sir Martin. Martin. Alfonso de Souza. Martin Alfonso de Souza, the famous Jesuit, sir. पढ़ते हैं Saint. गलत है तो बोलता हूँ. अच्छा. Saint Jesuit Saint. Francisco. Jesuit Saint. Francisco. Xavier. Xavier came to India with him. माने पादरी बोलते हैं, जेसुट माने पादरी बोलते हैं जो क्रिश्चियंस फैलाते. क्रिश्चियनिटी में क्या रहता, फादर बोल के रहता. दे आर द जेसुट्स, टीचर ऑफ क्रिश्चियनिटी टीचर्स, उन्होंने जेसुट्स. नेक्स्ट. Within a short span of time, the Portuguese company started the India, established its trading stations at many places in India. Trading station. This is in India. So, Portuguese company का नाम था क्या इंडिया में? No. Portuguese company का नाम क्या? जैसा British East India Company बोलते हैं, Portuguese company का नाम क्या था? Estado da India. ठीक है, Estado. Estado da India. समझ आ रहा? तो ब्रिटिश पोर्चुगीज कंपनी का इंडिया में क्या नाम था? एस्टादो द इंडिया. उसके बाद नेक्स्ट. कैलिकट कोचीन. कैलिकट कोचीन कोचिन कन्नानोर. मनानोर कन्नानोर कन्नानोर Hugli, Chittagong, Surat, Santhom, Diu, Daman, Mangalore, etc. Last में in a Mangalore etc. बाद ये क्या है? In 1843, they shifted headquarters to Punjab, nor Goa. Now Goa. Punjab. Now Goa. Goa. Next. Reason for the success. Reason for the success, sir. Pinot Noir in Pioneers. Pioneers is in discovering sea route to India and derived advantages. माने सबसे पहले सी रूट कौन निकाले इंडिया को खोज के? पायोनियर्स. पायोनियर्स माने जो जो चीज सबसे पहला जो काम करता ना उसको बोलते हैं पायोनियर्स. उसके बाद में तो आते रहते बहुत लोग, लेकिन जो काम सबसे पहले डिस्कवर करता है, जो फर्स्ट डिस्कवरर्स विल बी नोन एज पायोनियर्स. उसके बाद no strong European rivals. माने ज़्यादा जैसा इंडिया ज़्यादा क्या बोलते कंपटीशन नहीं था वो टाइम पे. नेक्स्ट. स्ट्रॉन्ग नेवल पावर माने अपनी नेवी को बहुत लोग स्ट्रॉन्ग बनाए थे, लोग साइंस एंड टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करके दे मेड इट वेरी स्ट्रॉन्ग. उसके बाद यार किससे दोस्ती करना था, किससे दुश्मनी करना था मालूम था लोग, जिससे जिसको हरा सकते लोगों को हरा दिए, रिलेशन जिसको नहीं हरा सकते उन लोगों को दोस्त बना लिए. रिलेशनशिप विजयनगर एम्पायर दैट इज श्री कृष्ण देवराय. विजयनगर एम्पायर क्या है? श्री कृष्ण देवराय. ठीक है. नेक्स्ट. द पोर्चुगीज पावर विथ Witness a decline in the beginning of the. Witness a decline by the beginning of 17th century. Beginning of 17th century. 17th century. कौन से तारीख से कौन से तारीख तक? 1600 से लेके. 1600 to 1699. In the beginning of the 17th century. ठीक है. Decline क्यों हुआ पढ़ लीजिए. Why they decline? Manufacture contribute to decline. माने लोग खत्म हो गए.
No adequate human and financial resources. ठीक है, सब काम करना, खुद भी काम करना बोले तो किसकी जरूरी होना आपको? पैसा होना और पहले तो इंसान पैसे होना काम करने का, होते फिर लोगों को काम करवाने पैसे देने के वो भी रहना, फाइनेंशियल रिसोर्स रहना रहना, वो दोनों भी नहीं थे ज्यादा लोगों का। नेक्स्ट, इन द ऑफ यूरोपियन राइवल्स, माने पहले पहले कोई भी लोग कॉम्पिटिशन में नहीं आए, लेकिन जैसा होना दूसरे देखे का फायदा हो रहा तो दूसरे भी कॉम्पिटिशन में कूद गए। नेक्स्ट, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ न्यू कॉलोनी ब्राजील, ब्राजील इंडिया को छोड़ दे के ब्राजील में वो लोग ज्यादा कॉन्सेंट्रेट करे। नेक्स्ट, रिलीजियस सेल्फ, फैनाटिसिज्म माने पागलपन, फैनाटिसिज्म ऑफ फैनाटिसिज्म, गवर्नर्स, फैनाटिसिज्म फैनाटिसिज्म ऑफ फैनाटिसिज्म माने ऑफ गवर्नर्स, ऑफ गवर्नर, रिलीजियस माने पागलपन। खाली सिर्फ और सिर्फ लोग किस पे ध्यान दिए ज्यादातर, क्रिश्चियनिटी फैलाने के ऊपर। ठीक है, रिलीजियंस पापा, क्रिश्चियनिटी के ज्यादा उलमा फैलाते गए। ठीक है, तो रिलीजियस फैनाटिज्म ऑफ दी गवर्नर जो भी इधर थे। उसके बाद में लास्ट, फेल ऑफ विजयनगर एम्पायर, माने जो दोस्त किसके थे वो लोग विजयनगर से, विजयनगर किंगडम ही खत्म हो गया उसके। ठीक है, नेक्स्ट, अल्टीमेटली पोर्चुगेज वर लेफ्ट ओनली विद वर लेफ्ट ओनली विद गोवा डायमंड डियो विद दे रिटेन टिल 1961। तो सबसे पहले पोर्चुगीज कब आए, व्हेन डिड द फर्स्ट पोर्चुगीज केम टू इंडिया, व्हेन डिड ही कम टू इंडिया, कौन सी तारीख को आया पोर्चुगीज, वास्को डी गामा कब आया इंडिया को, क्या है डेट ये? मई 1798। वापस कब गए, कितने साल हो गए इसमें, 1498 से लेके 1961 कितने साल हो गए, 1498 1500 1600 1700 1800 फिर 1900, तो ये कितने हो गए, 400 साल हो गए, प्लस 470 किधर, ये प्लस 98 के 2 साल लगा लो 1500 तक, फिर इसके बाद में 61, तो 463 इयर्स। तो पोर्चुगीज फॉर इन इंडिया फॉर हाउ मेनी इयर्स, 463 साल दे वर इन इंडिया। ठीक है, सो पोर्चुगीज फॉर द फर्स्ट एंड द लास्ट टू गो फ्रॉम इंडिया। ठीक है, पढ़िए कॉन्ट्रीब्यूशन ऑफ पोर्चुगीज, फिनिश करिए। यस सर, क्या करे पोर्चुगीज वाले, कॉन्ट्रीब्यूशन ऑफ पोर्चुगीज, द कॉन्ट्रीब्यूशन कॉन्ट्रीब्यूट करे क्या क्या करे, पोर्चुगीज इंट्रोड्यूस टू इंडिया कल्टीवेशन ऑफ टोबैको, पपैया, पोटैटो, चिल्ली एंड पाइनएप्पल। टोबैको, सिगरेट पी रहे, सिगरेट पीते देखे लोग, सिगरेट पीते, सिगरेट पीते और अपना क्या नाम है ये लोग जर्दा खाते, हाँ क्या नाम है फेमस नाम जर्दे के, जर्दे के नाम फेमस, जर्दे रहते फेमस पाना रहते जर्दे के, टोबैको सिगरेट हम पीते लोग, तो सिगरेट के पॉपुलर ब्रांड्स क्या क्या है मानो, ब्लैक, ब्लैक और मेंथॉल,
menthol और बस सर दो इसमें कोल्ड फ्लेक है, डिस्टल है और चार मीनार भी था एक जमाने में, चार मीनार ब्रांड और फोर स्क्वायर बोल के था माइल्स। हाँ कौन सा माइल्स? माइल्स और कौन कौन है? कैशिमा सर नहीं मालूम सर। अरे फेमस ये सब, ये जनरल नॉलेज है, रखना पड़ता सबको। टोबैको, टोबैको कहाँ से आया? अगर अगर पोर्चुगीज नहीं आते थे अपने पास, ये पूरे सिगरेट होंगे ब्रांड नाम भी नहीं रहते थे। ठीक है, पपाया, पपाया क्या है? व्हाट इज पपाया? फ्रूट। उसको क्या बोलते हैं अपने हिंदी में, क्या बोलते हैं उसको? खरबूज। पपाई। पपाई, पपाई बोलते हैं ना। हाँ। पपाई को क्या, पपाया से अपन क्या बना दिए? पपाई। पोटैटो, आलू, आलू, चिल्ली, मिर्ची लगाए नहीं लगा रहे आप लोग? लगाते नहीं लगा दे बातों को। पाइनएप्पल, अनानास, अनानास। तो ये कहाँ से लाए लोग ये चार चीजा? टोबैको, पपाया, पोटैटो, चिल्ली और पाइनएप्पल कहाँ कहाँ से आए? पोर्चुगीज। पोर्चुगीज से, ठीक है। उसके बाद इंट्रोड्यूस प्रिंटिंग प्रेस, इंट्रोड्यूस वेस्टर्न म्यूजिक, वेस्टर्न म्यूजिक, वेस्टर्न सर, वेस्टर्न आर्किटेक्चर, वेस्टर्न आर्किटेक्चर, कंस्ट्रक्शन ऑफ चर्चेस, चर्चेस। तो अपन क्या पढ़ रहे हो, किसमें से पढ़ रहे? पेपर में पढ़ रहे। ये पेपर में प्रिंट हुए है, तो प्रिंटिंग प्रेस वॉज इंट्रोड्यूस बाई पोर्चुगीज। टोबैको, पपाया, पोटैटो, चिल्ली, पाइनएप्पल वर ऑल्सो इंट्रोड्यूस बाई पोर्चुगीज। ठीक है, तो बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रीलिम्स में ही आपको आता ही आता। ठीक है, तो व्हाट वाज द थिंग्स विच आर इंट्रोड्यूस बाई पोर्चुगीज? हर कोई आए, कुछ ना कुछ देखे गए अपने। ठीक है, जैसा टोबैको है, इलान सिगरेट देखे गए, दर्दे देखे गए, पपाया, पोटैटो, चिल्ली एंड पाइनएप्पल। समझ आगे बात क्लियर है? तो दिस वॉज योर पोर्चुगीज। सो लेट अस जस्ट रिवाइज। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है? When did the Vasco da Gama came to India? May 17, 1498, and he was received by a Hindu ruler of Calicut known as Zamorin. याद रखिए Zamorin. Calicut किधर है? Kerala में है. Sorry, Portugal का capital क्या है? Lisbon. Spice cargo. उसके बाद में जब अगर उन्हें एक रुपया उसके खर्चे को लगाया तो कितने वापस मिले? 60 रुपए वापस मिले. ठीक है, उसके बाद वो देखे तो देने स्टार्ट हो गए। तो सबसे पहले उसके बाद में वास्को डी गामा आया, फिर उसके बाद में कौन आया? पेट्रो अल्वारेस कैब्रल, इसको देख के इन्हें, फिर वास्को डी गामा फिर से आया 1501 में। ठीक है, पहले 1498 में, अगेन ही केम टू इंडिया इन 1501, ही विजिटेड पोर्चुगीज एस्टैब्लिश ट्रेडिंग सेंटर, इधर किधर? कैलिकट, कन्ननूर एंड कोचिन। कोचिन को लोगों का फर्स्ट कैपिटल बना लिया था लोगों। ठीक है, कोचिन वॉज अर्ली हेडक्वार्टर्स पोर्चुगीज इन ट्रेडिंग सेशन इन इंडिया। उसके बाद में पोर्चुगीज आउटपोस्ट इन एशिया वर कॉल्ड फिटोरियास। तो कंपनी जो जैसे कंपनियां रहते थे लोगों के, क्या बोलते थे लोगों को? फिटोरियास। ठीक है, याद रखिए कंपनीज, पोर्चुगीज की कंपनियां रहते थे उसको क्या बोलते हैं? फिटोरियास लोगों की लैंग्वेज में। दे एनकाउंटर्ड अपोजिशन फ्रॉम अरब्स बट दे वर डिफीटेड ऑन द सीज। और सबसे पहला गवर्नर कौन था इधर का गवर्नर उसमें? फ्रांसिस डी अल्मीडा, पोर्चुगीज गवर्नर 505 में। ठीक है, नेक्स्ट 1506, ल्यूक्रेटिव ट्रेड ऑफ ईस्ट इंडिया बिकेम क्राउन मोनोपोली एंड द कंपनी का नाम क्या पड़ गया? एस्टाडो द इंडिया। इंडिया के फैक्ट्रीज का नाम क्या क्या रखे लोग पोर्चुगीज वाले? फिटोरिया। और कंपनी का नाम क्या रखे? एस्टाडो द इंडिया। और उसमें क्या बोलो कि पॉलिसी क्या थी? ब्लू वाटर पॉलिसी। उसके बाद क्या करे?
He set aside the Portuguese policy of trade and pursued the policy to establish Portuguese supremacy on seas. माने पूरा किसका कब्जा रहना सी पे सिर्फ और सिर्फ किसका रहना सिर्फ और सिर्फ ब्रिटेन पोर्चुगीज का रहना उसको क्या बोलते थे ब्लू वाटर पॉलिसी ठीक है. नेक्स्ट ही रिजॉर्टेड टू प्लंडरिंग कार्गो शिप ट्रैवलिंग इन अरेबियन सी. सो जो लोग थे शिप को पकड़ना प्लंडर करना कब्जा करना पैसे ले लेना फिर मार के फेंक देना लोग सब. फिर उसके बाद में इन लोग टर्की इजिप्ट बीजापुर और गुजरात क्या बना एक जगह है और इन लोगों को हरा दिए. उसके बाद में बैटल का टुगेदर विद चॉल इन 1508 एंड इन 1509 एंड अल्मेडा वाज डिफीटेड एंड लॉस्ट हिज लाइफ इन द बैटल. उसके बाद में कौन है अल्फोंसो डी आर्बक अल्बक का सक्सेसर ऑफ अल्मेडा. ही वाज अ रियल फाउंडर. सो ही एस्टैब्लिश ही कॉन्कर्ड गोवा द रूलर फ्रॉम द रूलर ऑफ बीजापुर यूसुफ आदिल शाह एंड ऑक्यूपाइड मलक्का इन 1511 एंड कॉन्कर्ड आर्मोस इन 1515. पहले गोवा फिर उसके बाद में मलक्का फिर उसके बाद में आर्मस ठीक है. मेंटेन कॉर्डियल रिलेशंस विद श्री कृष्णा देवरा. उन लोग मालूम था किसे दोस्ती करना किसे दुश्मनी करना ठीक है. नेक्स्ट उसके बाद में क्या है आलबर्क एंकरेज हिज कंट्रीमैन टू मैरी इंडियन वुमेन प्रमोटेड क्रिश्चियनिटी एंड प्रोहिबिटेड द सती प्रैक्टिस इन द ट्राइब्स ऑफ केरला. आपको एक इंग्लिश विलियम बेंटिंक द गवर्नर जनरल आता इंडिया का. He also banned sati in India. ठीक है. Next, another important governor was Nino da Kanha. He acquired Diu and Basen from Bahadur Shah of Gujarat. ठीक है. Next, transferred Portuguese headquarters. पहले headquarters किधर था? कोचीन. कोचीन में था. उसके बाद में किधर बन गया? गोवा. गोवा. In 1530. फिर उसके बाद में कौन आया नीनो के बाद? मार्टिन अल्फोंसो. ही इन्हें क्या लाया उन लोगों के साथ में क्रिश्चियनिटी लाया जेसुइट को पकड़ लाया. फ्रांसिस्को जेवियर केम टू इंडिया विद हिम. सो इन्हें क्या करा क्रिश्चियनिटी फैलाने में आगे बढ़ गया. विद अ शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम द कंपनी स्टार्टेड द इंडिया एस्टैब्लिश ट्रेडिंग सेंटर मेनी प्लेसेस इन इंडिया. पहले किधर है पहले कोचीन. ये पहले तीनों पे था कैलीकट कोचीन और कन्ननूर. उसके बाद में हुगली माने हुगली किधर है बंगाल. फिर इसके बाद चित्तागांव आज का जो बांग्लादेश है इधर है चित्तागांग. सूरत गुजरात संतोम दीव एंड दमन एंड बैंगलोर कर्नाटका में. इन 1453 दे शिफ्टेड द हेडक्वार्टर्स टू पंजिम. सबसे पहले कौन था हेडक्वार्टर्स व्हाट इज द फर्स्ट हेडक्वार्टर्स ऑफ पोर्चुगीज कोचिन. कोचिन कोचिन के बाद गोवा. गोवा ठीक है. फिर उसके बाद में फिर से पंजिम. फिर से पंजिम में चाहे गोवा थोड़ा सा एरिया उधर बढ़ गया ना शिफ्ट करते गए लोग ठीक है. लास्ट में किधर आके रुके गोवा में. उन लोग सक्सेस क्यों थे बिकॉज दे वर द फर्स्ट टू डिस्कवर द सी रूट टू इंडिया. वो टाइम पे उतना कॉम्पिटिशन नहीं था और लगा की स्ट्रॉन्ग नेवी थी और लोकल किंग से उन लोग फ्रेंडली रिलेशन रखे थे ठीक है. और मेनी फैक्टर्स कॉन्ट्रीब्यूट टू इज डिक्लाइन. माने पहले तो क्या है लोगा होना और लोगों को देने तनख्वाह होना. ना ही उन लोगों के पास लोगा ज्यादा थे ना ही तनख्वाहें थे ठीक है. उसके बाद में यूरोपियन राइवल स्टार्ट हो गए कंपटीशन बढ़ गया. फिर उसके बाद में कॉन्सेंट्रेशन ऑफ न्यू कॉलोनी ब्राजील. तो इंडिया को छोड़ के ब्राजील पे ज्यादा लोग ध्यान देना स्टार्ट करे ठीक है. उसके बाद में ज्यादातर लोग क्रिश्चियनिटी फैलाने में कॉन्सेंट्रेट ज्यादा करे रूल करने के बजाय रिलीजन पे ज्यादा दे दिया. तो उसके बाद में इंडिया में जो फ्रेंड्स थे उन लोग भी खत्म हो गए. विजयनगर वाज द फ्रेंड्स दे ऑल्सो डिक्लाइन. उसके बाद में उन लोग किधर रह गए गोवा दमन एंड दीव. उसके बाद में किधर तक थे इंडिया में लोग कब तक थे 1461 कब आए लोग 1498 वास्को डी गामा. उसके बाद में कब तक थे 1961 ऑलमोस्ट 463 इयर्स. तो कंट्रीब्यूशन ऑफ द पोर्चुगीज क्या क्या दिया लोग जर्दा पपाई आलू मिर्ची और अनानास. इंट्रोड्यूस प्रिंटिंग प्रेस. इंट्रोड्यूस द वेस्टर्न म्यूजिक. इंट्रोड्यूस वेस्टर्न आर्किटेक्चर कंस्ट्रक्शन ऑफ पोर्चुगीज ठीक है. डू यू लिसन टू म्यूजिक गाने सुनते हैं आप लोग यस. तो यूट्यूब पे एक एक्सपेरिमेंट करो पोर्चुगीज सॉन्ग सुन के मारो.
इंडिया के जो फेमस सॉन्ग्स है ना, हाँ सर, एक एक्सपेरिमेंट करो, यूट्यूब पे जाके पोर्चुगीज सॉन्ग्स खोल के मारो, तो पोर्चुगीज के जितने सॉन्ग्स है ना आपको ज्यादातर इंडिया में कॉपी दिखते हैं उसके। फेमस सॉन्ग्स जो इंडिया के सबसे फेमस सॉन्ग्स है, मेनी ऑफ द फेमस सॉन्ग्स आर द डिटूटेड कॉपी ऑफ पोर्चुगीज म्यूजिक। पोर्टुगीज ठीक है, वो एक्सपेरिमेंट करके बोलो कौन सा गाना फेमस है इंडिया में, तो पोर्चुगीज म्यूजिक है एक्चुअली। ठीक है, तो और वेस्टर्न आर्किटेक्चर, जो चर्चेस देखे आप लोगों कभी, और डू यस यू हैव विजिटेड चर्चेस? अभी चर्च विजिट करे, देर इज अ चर्च इन मेदक, जब व्हेन आई विजिटेड द मेदक आई सॉ दिस चर्च हियर। हैदराबाद में किधर किधर है चर्चेस? घर के करीब चर्चा है, संडे के दिन दिखते लोगों को। सर, तो लोगों के जो बिल्डिंग, जो बड़े बड़े जो बिल्डिंग बने हुए हैं, फर्स्ट किधर कहाँ से आए, किसने सब पहले, सबसे पहले कौन ला इंडिया में? पोर्चुगीज पोर्चुगीज वाले ला। ठीक है, सो दिस फॉर द पोर्चुगीज। सो टेक अ बाय दिस आई कंप्लीट माई लेक्चर फॉर मॉडर्न हिस्ट्री टूडे हियर। इंशाल्लाह टुमारो विल गो फॉर डच। टेक अ ब्रेक ऑफ 5 मिनट्स, देन विल स्टार्ट अवर ज्योग्राफी लेक्चर। यस्टरडे वी कंप्लीटेड अवर एयर मासेस, लेट अस स्टार्ट अवर टुडे फ्रंट्स। ठीक है।